that inspires you or motivates you? Yeah. बच्चा चला रहा है यार. यू ओके? चल. वेलकम टू द लास्ट लेग ऑफ दिस क्यू एन ए सेशन. वी हैव ऑलमोस्ट रीच्ड उदयपुर. यार लाइक 100 किलोमीटर अवे फ्रॉम उदयपुर. थोड़ा ज्यादा शेक हो रहा है इसके लिए मेरे को पकड़ना पड़ेगा. सो वेलकम टू द लास्ट लेग ऑफ दिस क्यू एन ए सेशन. कंचन, हु इज योर फेवरेट यूट्यूबर एंड व्हाई? रॉनी एंड पार्टी. एनी स्पेसिफिक रीजन व्हाई? आई लव देयर ट्रैवल व्लॉग्स. ओके. दे शो द प्लेसेस. दे शो द प्लेसेस द वे आई वांट टू सी देम. ओके. आई लव द वे दे फिल्म इट. देयर इंटरेक्शंस विद द लोकल्स. They show the culture of that place. They give thorough details of the place they visit, so that in case somebody wants to go there, they can. Okay. Yeah. Okay. So my favorite YouTuber is Casey Neistat and Ronnie Barty. Casey Neistat, इसलिए because I am also into film making. मैंने acting सीखा है, मैंने directing सीखा है. Anupam Kher साहब has been my guru for 3 years एंड मैंने बहुत कुछ सीखा है उनसे. सो मुझे वो फिल्म मेकिंग का थोड़ा आइडिया है. सो मैं जिस तरीके से ब्लॉग्स बनाता हूँ, इट माइट लुक लाइक समबडी एल्सस ब्लॉग, बट मैं कॉपी नहीं करने की कोशिश कर रहा. आई एम जस्ट ट्राइंग टू एग्जीक्यूट माय आइडियाज एंड सम ऑफ माय आइडियाज दैट आई हैव इज वेरी सिमिलर टू केसी नाइस्टैट्स, ऐसा मेरे को लगता है. एंड इफ आई हैड अ ड्रोन, सम एरियल शॉट्स वुड बी अमेजिंग. सो दैट्स एग्जैक्टली व्हाई आई लव रॉनी एंड पार्टीज ब्लॉग्स. दे आर ट्रैवलर्स. करेक्ट. दे फोकस ऑन द प्लेस. वो लोग जगह डेफिनेटली दिखाते हैं और एक ऐसे नजरिए से दिखाते हैं जो हम में से कोई भी कभी इमेजिन नहीं कर पाया होगा, विच इज द ड्रोन शॉट्स. रियली लव द ड्रोन शॉट्स एंड द वे दे एक्सप्लेन. एंड नेवर सीन अ बेटर वे ऑफ प्रमोटिंग एनी प्रोडक्ट. द चॉइस ऑफ म्यूजिक इज एब्सोल्युटली इन सिंक विद द पिक्चर दैट दे शो. एक्जेक्टली माय पॉइंट. बिकॉज ऑफ लेटली दे हैव बीन प्रमोटिंग सम म्यूजिक दिस थिंग apps, I guess, if I'm not wrong. It is one of the unique ways of selling a product that I've seen. That's also one of the reason why I love Ronnie and Barty's vlogs. Nobody else. Baki logon ke vlogs mein dekha karta tha ek time pe in 2016-17. That was just a phase. Matlab dekha aur bhul gaya wala hisab tha. So, yeah. So, Casey Neistat, Ronnie Barty. Okay, Kanchan. Question for both of us. Camera bhi dekh nahi paayegi because she's driving. So, she'll just talk. What do you do when you feel low? What TV show or what inspires you for motivation? I listen to good music. The songs I like, which is like 60s and 70s. Okay. I make myself a cup of tea. Okay. ऐसा कुछ कुछ चीजें जो मैं करता हूँ when I'm feeling low. या तो मैं सो जाता हूँ. I forget everything that is happening in life and I just go off to sleep, which is something I don't do most of the time. बाकी time पे I prefer either reading a book, जो मैं often अभी नहीं कर रहा हूँ, पहले बहुत regularly read कर रहा होता था. I don't watch vlogs. When I need some motivation, I don't watch vlogs. I watch some shows or podcasts or something like that. I really like one episode from the Anupam Kher show. I'm saying this because actually it has made a difference in my life. Anupam Kher show के videos अगर आप देखोगे on YouTube, you'll find an episode where Om Puri Saab and Paresh Rawal Saab are there for the interview in the Anupam Kher show. Somewhere I feel very connected to both of them. I feel their stories are very similar to mine. That is what I like to do. I write sometimes. Filmmaking को लेकर कभी कुछ ideas आते हैं that I can use in my blog. So जैसे अगर for example अगर मैं travel कर रहा हूँ कहीं and I have written down something, तो I'll use that in my blog. गाड़ी चलाते का I'll take this kind of a shot. या वैसा कुछ रहेगा I write things down and I make sure to make a note of it and execute it next time when I'm traveling. So those are the few things that I do. And one of the best things that I do, I talk to her. Somebody is asking me if I'm a Punjabi munda. This question is for me. I've had Punjabi friends in my life. School में भी Punjabi friends रहे हैं, building में भी Punjabi friends रहे हैं. No, I'm not a Punjabi munda. I was born in Kerala. और मेरी बाकी की जिंदगी मुंबई में रही है. The most Punjabi person I've ever met is Kanchan. तो इसके वजह से मेरी पंजाबी, मैंने बात करना सीख लिया है. मेरी हरकतें पंजाबियों वाली है. I love North Indian food. मेरी हरकतें नॉर्थ वाले जैसी हो गई है. I love cold weather. I'm a Punjabi soul in a South Indian identity. ये मैंने Instagram पे मेरा bio रखा हुआ है. That's बहुत deep thinking के बाद मैंने वो रखा था. Okay, so I'm not a Punjabi munda. I'm a South Indian, but you can call me one. Last question for this Q&A session and here we go. How much do you earn from YouTube? Are there any huge investment you need to make in order to start a channel? It depends on what genre you're trying to get into. अगर आपका traveling है तो obviously travel करने का जरिया अलग होता है. या तो flight से जाते हो, या तो bus से, या तो train से जाते हो. तो उसमें खर्चा तो है. हाँ?
नहीं, अगर आप फ्लाइट से ट्रैवल कर रहे हो, ट्रेन, कार, बस, बाइक, ये सब में या तो टिकट का खर्चा है या तो पेट्रोल का खर्चा है। तो ट्रैवलिंग के मामले में अगर आप ट्रैवल ब्लॉगर ऐसा कुछ बनना चाहते हो, सो ह्यूज इन्वेस्टमेंट आई विल से इज व्हाट यू विल यूज फॉर ट्रैवलिंग। बट अ लॉट ऑफ पीपल, आई नॉट से जीरो इन्वेस्टमेंट, बट घर पे बैठ के भी अच्छे यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं। ओके, बट उसे भी कैसे इन्वेस्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी का इन्वेस्टमेंट होता है, कंप्यूटर का इन्वेस्टमेंट होता है, माइक खरीद लेते हैं, दैट इज व्हाट दे डू। बट ऐसा नहीं है, यू नीड एन ऐप, यू नीड एन एप्लीकेशन, ऐसा कुछ भी नहीं है इस दुनिया में जिसके लिए इन्वेस्टमेंट नहीं लगता। इन्वेस्टमेंट यूट्यूब के लिए भी लगेगा, बट टू स्टार्ट अ यूट्यूब चैनल यू डोंट नीड एनी सॉर्ट ऑफ मनी। तुम ऐसे ही यूट्यूब चैनल चालू कर सकते हो, यू कैन प्रोसीड विद व्हाटएवर जॉनर यू आर इन, एंड यू कैन मेक सम वीडियोस एंड पोस्ट इट। इन्वेस्टमेंट एज इन, अगर आप देखा जाए तो काफी सारे वीडियोस हैं ऑन यूट्यूब इफ यू वांट टू लर्न अबाउट एडिटिंग एंड अपलोडिंग इट। शुरुआत में थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा मेरे हिसाब से। मैं ऐसा बोलूंगा कि अगर मैं यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कर सकता हूं तो कोई भी कर सकता है। मैं अभी मैं कार से ट्रैवल कर रहा हूं, बाइक से ट्रैवल कर रहा हूं, ऑब्वियसली बात है खर्चा आने वाला है होटल का, बिकॉज मेरे पास कोई स्पॉन्सर्स नहीं है, नोबडी इज टेकिंग केयर ऑफ माय एक्सपेंसेस एंड एवरीथिंग, एटलीस्ट नॉट येट। आई एम होपिंग कि बाद में ये सारी चीजें होंगी, कि कोई मुझे स्पॉन्सर करेगा, मेरे ट्रिप स्पॉन्सर करेगा। कर्म करो, फल की चिंता मत करो, ये वैसे ही है। मैं ट्रैवल करता रहूंगा, जब मेरे पास पैसे होंगे मैं ट्रैवल करूंगा, ऐसा नहीं कि मैं हर महीने ट्रैवल करता हूं। ऑब्वियसली लुकिंग एट द सिचुएशंस आल्सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। तो खर्चे तो है, आप बस से जाओ, ट्रेन से जाओ, फ्लाइट से जाओ, कार से जाओ, बाइक से जाओ, खर्चे तो है। आई एम नॉट वन ऑफ दोस गाइस हु विल टेल यू टू बाय अ प्रॉपर व्लॉगिंग सेटअप, अ कैमरा, अ माइक एंड एवरीथिंग। ऑल्दो मेरे पास अब है, वो मैंने शुरुआत से नहीं लिया हुआ था, आई वाज ऑलवेज अ फोन ब्लॉगर, अभी भी मैं फोन में ही ब्लॉग कर रहा हूँ। कैमरा खरीदो, कैमरा माइक वगैरह सारी चीजें खरीदो, ओनली वेन यू आर रेडी फॉर इट एंड वेन यू आर when you are sure that you want to do this for a living and regularly, mic is another expensive thing. Sasta wala loge to kharab ho jayega, mehenga wala loge to one time investment hoga. To aisa dekha jaye to investment to hai. It all depends on you ki aap kaun se genre mein YouTube videos banana chahte ho. Ghar pe baithe baatein kar kar ke bhi log videos bana rahe hain aur million views aate hain. Mere aise log travel karke bhi 150-200 views hi aate hain. So it all depends on what you want to do. Huge investment nahi bolunga, but investment zarur hai is what I want to say. Okay, so yeah, I think that'll be it for this video. Of lately, मैंने देखा मेरे काफी सारे नए subscribers आए हैं और लोग काफी सारे सवाल पूछ रहे हैं। Obviously, उन्होंने मेरे 2018 वाले videos नहीं देखे, that's why they're asking those questions. That's why I decided to do a Q&A, तो उन लोग के लिए भी हो जाएगा। और अगर इसके बाद भी जो नए subscribers आएंगे उनके लिए latest video मेरा एक Q&A वाला होगा, तो hopefully they'll get the answers to my question and if they like my videos, obviously they'll subscribe. आई होप कि Q&A वाला जितना भी पार्ट था उसमें किसी को किसी बात का कुछ बुरा नहीं लगा, बिकॉज मैंने सिर्फ मेरा पर्सनल ओपिनियन दिया है। लास्ट टाइम जब मैंने Q&A वाला वीडियो बनाया था वो मुझे प्राइवेट वीडियो कर देना पड़ा, पब्लिक वीडियो था फॉर आई थिंक अ मंथ और टू, उसके बाद मुझे प्राइवेट कर देना पड़ा बिकॉज ऑफ ऑल द हेट्रेड एंड ऑल द नेगेटिव कमेंट्स आई वाज गेटिंग बिकॉज ऑफ द क्वेश्चंस आई आंसर्ड इन दैट वीडियो। इसके लिए मैं Q&A वीडियो बनाना अवॉइड करता हूँ। एनीवेज, विद दैट सेड, वी आर जस्ट गोइंग आउट फॉर डिनर। यहाँ पे हमने बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट थाली जहाँ पे मिलता है, हम लोग वहाँ जाने वाले कुछ देर में। सो विद दैट सेड, दैट इज इट फॉर दिस वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। विल सी यू इन माई नेक्स्ट व्लॉग। बस यहाँ पे देयर इज अ शॉप ओवर हियर जहाँ पे कंचन अभी गई मिठाई खरीदने के लिए। आफ्टर दैट वी विल बी गोइंग फॉर डिनर एंड देन टुमारो बैक ऑन द रोड। आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट व्लॉग।